वैसे तो मरुआ कौन नहीं जानता हमारे देश में, ये अपने आप में बहुत सारे औषधीय गुणों से परिपूर्ण हैं। आज हम इसके उन्हीं औषधीय गुणों के संदर्भ में बात करेंगे। इसको आराम से आप कई रूपों में सेवन भी कर सकते हैं। सबसे पहले हम प्रयोग करते हैं, यह जो पौधा है यह सर्दी जुकाम के लिए जिस तरह से तुलसी गुणकारी है, उसी तरह से मरुए के 8-10 पत्ती को आप चाय की तरह आप उबाल करके उसमें भी आप चाहें तो थोड़ा सौंफ डाल सकते हैं, थोड़ी सी मुलेठी डाल सकते हैं, और नहीं तो किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है। और यदि बहुत ही ज़्यादा चाय पीने की आदत है तो चाय पत्ती चुटकी भर डाल के इसको थोड़ी सी पत्तियों को डाल करके आप उबालिए। आप देखेंगे कितनी खुशबूदार, कितनी अच्छी चाय बन जाएगी। और ये अत्यंत गुणकारी है। इससे जिस तरह से चाय नुकसान करता है पेट के लिए, और चाय से इंडाइजेशन की शिकायत होती है, चाय से आदमी को और विविध तरह के एसिडिक प्रॉब्लम बढ़ने शुरू हो जाती हैं, तो वास्तव में बहुत ही वो नुकसानदायक है। तो इसके द्वारा इस मरुए के सेवन से, इसकी चाय बना करके पीने से इससे भूख बढ़ेगी और इससे जो पेट की बीमारियां हैं वह भी दूर हो जाएंगी। और इससे जो आपका शरीर है उसकी तंदुरुस्ती को बनाने में इससे आपको भरपूर सहयोग और पूरा लाभ मिलेगा। और जिनको सर्दी जुकाम खांसी रहती हो उसके लिए भी यह बहुत ही गुणकारी है, क्योंकि यह सर्दी जुकाम के लिए एक अमृत है। तो उसमें आप ज़्यादा सर्दी रहती हो तो थोड़ा अदरक मिला दें, थोड़ी काली मिर्च मिला दें, लौंग मिला दें, उसमें मरुए के पत्ते को डाल करके आप काढ़ा की तरह से चाय बना करके पिए। सबसे बड़ी बात तो यह है, खुशबू होती है तुलसी में भी बहुत अच्छी होती है, पर इसमें आप देखेंगे बहुत ही प्यारी सी इसमें खुशबू आती है, वो आपके मन को भाएगी। यदि आप पेय के रूप में या चाय के रूप में या चटनी के रूप में इसका आप सेवन करते हैं तो आपको बहुत अच्छी लगेगी। और ये अत्यंत गुणकारी भी है। यदि आपको बहुत ज़्यादा परेशानी है कफ रोगों में, हालांकि हम लोग बनाते हैं स्वासारी क्वाथ करके, स्वासारी क्वाथ अत्यंत कारगर है। सुबह शाम काढ़ा बना करके आप पी सकते हैं। हमने बहुत सारी जड़ी बूटियों का सम्मिश्रण करते हुए उस औषधि को बड़े परिश्रम से तैयार किया है। स्वासारी क्वाथ आश्रम या हमारे सारे आश्रम के जितने भी सेवा केंद्र हैं वहाँ पर उपलब्ध है। कफ के लिए, सर्दी जुकाम की अभी शुरुआत में आप इन मरुए के पत्तों को लेकर के, जैसे कि मैंने कहा, थोड़ा सा अदरक डाल करके सुबह 1 टाइम काढ़ा बना करके पिए। इससे आपकी भूख ठीक रहेगी, इससे आपका कफ, बलगम या कफजन्य जो दूसरी परेशानियां हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे।